Hey guys, welcome back to my YouTube channel, The Unemotional Trader. Firstly, I would like to wish you the best of health for you and your family. The situation is becoming very dire in India, and I wish that we come out of this situation with triumph. Alright, let us start with this video. The topic for today's video is what all different types of orders that you can place in Zerodha. Let's assume that I have to trade in Sipla. I tap on Sipla and then I see two options, buy and sell. Let's assume कि मेरे को buy करना है, तो मैंने buy पे टैप किया. अब यहाँ पर खूब सारे आपको ऑप्शंस दिख रहे होंगे, मार्केट ऑर्डर सेलेक्ट करने को, ट्रिगर प्राइस डालने को, प्रोडक्ट टाइप क्या है, क्वांटिटी प्राइस, ऑल दैट. एंड I'm going to make your life simpler. I'm going to explain you what each of these mean, alright? So stick to this video till the end and you will be clear on what all these options mean. तो क्वांटिटी आपको पता है आपको कितने स्टॉक्स खरीदने हैं. देन प्राइस आपको डालना है आप किस प्राइस पे खरीदना चाहते हो, बट दैट इज़ अ बिट कॉम्प्लिकेटेड एंड विच आई विल बी क्लैरिफाइंग लेटर ऑन. अब प्रोडक्ट टाइप पहले समझ लेते हैं क्या होता है. CNC होता है कैश एंड कैरी, मतलब आपको कोई मार्जिन नहीं मिलेगी. जितने भी आपको स्टॉक खरीदने हैं, लेट्स अज्यूम कि मेरे को 10 स्टॉक्स खरीदने हैं सिप्ला के, ठीक है. आई पुट 10 हियर एंड देन आई सी यहाँ पर आप अप्रॉक्सीमेटली मार्जिन कितना लगेगा वो आप देख सकते हो. 9,054 रुपीज़ आ रहा है. अगर आप बॉटम लेफ्ट कॉर्नर पे देखोगे तो 9,054 रुपीज़ चाहिए मेरे को 10 स्टॉक्स सिप्ला के खरीदने के लिए, विच इज़ नथिंग बट 10 मल्टीप्लाइड बाय द करंट मार्केट प्राइस 905.4. ऑलराइट, तो CNC में आपको पूरा का पूरा पैसा देना होता है एक्सचेंज को. अब MIS क्या होता है? MIS इज़ बेसिकली मार्जिन इंट्राडे स्क्वायर ऑफ. अब इसमें क्या होता है कि आप ज़्यादा स्टॉक्स ट्रेड कर सकते हो इररिस्पेक्टिव ऑफ आपके पास मनी भले ही कम हो, ठीक है. तो अब अभी तक 9,054 रुपीज़ लग रहा था हमारा कैश एंड कैरी में. अब अगर मैं अप्रॉक्सीमेट मार्जिन देखूं, अगर आप बॉटम लेफ्ट में जाओगे तो अब जो मार्जिन रिक्वायर्ड है वो 995.94 रुपीज़ है, लेस देन 1,000 रुपीज़, ऑलमोस्ट 10% ऑफ व्हाट वाज इनिशियली रिक्वायर्ड इन CNC. अगर मेरे को 10 स्टॉक्स के पूरे पैसे देने होते तो 9,054 रुपीज़ लग रहा था. लेकिन सिंस मैंने अब प्रोडक्ट टाइप चेंज कर दिया है मार्जिन इंटरडे स्क्वायर ऑफ, तो हमारा जो ब्रोकर है ज़ीरोधा वो हमें मार्जिन प्रोवाइड करेगा. मार्जिन इज़ नथिंग बट एक टाइप का लेवरेज है. मतलब आपके पास पैसे नहीं है लेकिन ब्रोकर आपको एक लेवरेज देता है कि आप ठीक है इतना मार्जिन ले लो, इतने स्टॉक्स पे आप ट्रेड कर लो, ठीक है. तो ये मतलब होता है MIS प्रोडक्ट टाइप का. अब देखते हैं ऑर्डर टाइप कौन कौन से हो सकते हैं. नाउ लेट्स अज्यूम कि मैं एक इम्पेशेंट ट्रेडर हूँ, ठीक है. अब मेरे को 10 स्टॉक्स खरीदने हैं सिप्ला के. मेरे को फ़र्क नहीं पड़ता कि कौन से स्पेसिफिक प्राइस पे खरीदने हैं, ठीक है. तो मैं मार्केट ऑर्डर टाइप सेलेक्ट करूँगा एंड स्वाइप कर दूंगा बाय करने के लिए. अब उसमें होगा क्या, ज़ीरोधा जो मेरा ब्रोकर है वो मेरा ऑर्डर पास ऑन करेगा एक्सचेंज को, इन दिस केस NSE को, सिंस NSE सेलेक्टेड है टॉप लेफ्ट स्क्रीन में आप अगर देख सकते हो तो एक्सचेंज मेरा 10 क्वांटिटी का ऑर्डर एग्जीक्यूट कर देगा एट वॉट एवर द मार्केट प्राइस. उस समय पर जो भी मार्केट प्राइस होगा सिप्ला का, उस प्राइस पर मेरा ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा. अब वो प्राइस करंट मार्केट प्राइस से ज़्यादा भी हो सकता है, कम भी हो सकता है, ठीक है. नेक्स्ट आते हैं लिमिट ऑर्डर पर. लिमिट ऑर्डर का क्या मतलब होता है, आपको 10 स्टॉक्स खरीदने तो हैं सिप्ला के, लेकिन आपका एक स्पेसिफिक प्राइस पॉइंट है, आपने अपनी एनालिसिस कर रखी है एंड आपको उस स्पेसिफिक प्राइस पर ही खरीदना है सिप्ला का स्टॉक्स, ठीक है. तो लेट्स अज्यूम कि हमने अपने सपोर्ट्स एंड रेसिस्टेंसेस डिटरमाइन कर रखे हैं बेस्ड ऑन प्राइस एक्शन, एंड उससे मुझे ये इंसाइट मिली है कि 900 एक अच्छा सपोर्ट है सिप्ला के लिए, ठीक है. और मेरे को ऐसा लगता है कि 900 तक गिर सकता है और उसके बाद ये बढ़ना शुरू होगा. तो मैं क्या करूँगा, लिमिट ऑर्डर टाइप सेलेक्ट करूँगा एंड प्राइस में 900 डाल दूँगा, ठीक है, और ऑर्डर प्लेस कर दूँगा. तो क्या होगा, मेरा जो ऑर्डर है वो ब्रोकर ज़ीरोधा एक्सचेंज को पास ऑन तो कर देगा, बट एक्सचेंज इस ऑर्डर को एग्जीक्यूट तभी करेगा जब 900 प्राइस पहुंचेगा सिप्ला का और एनफ सप्लाई होगा उस प्राइस पॉइंट पर. सिंस हम छोटी क्वांटिटी में डील कर रहे हैं तो सप्लाई हमेशा ही आपको मिल जाएगा, आपकी लिक्विडिटी की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी. ऑलराइट, तो मैं हमेशा रिकमेंड करूँगा आप कोई भी ऑर्डर प्लेस करो, हमेशा लिमिट ऑर्डर ही प्लेस करना चाहिए. अब हम देखते हैं स्टॉप लॉस क्या होता है. लेट्स से कि इंट्राडे बेसिस पर मैंने सिप्ला को शॉर्ट कर रखा है.
शॉर्ट मतलब मैं जानता हूँ कि मतलब मैं चाहता हूँ कि प्राइस नीचे गिरे तो मेरा प्रॉफिट हो, मैं ऊपर के प्राइस पे बेचकर नीचे के प्राइस पर ख़रीदना चाहता हूँ। ऑलराइट, तो अब मुझे स्टॉप लॉस प्लेस करना है। स्टॉप लॉस का क्या मतलब होता है कि बाय चांस अगर मार्केट मेरे प्रिडिक्टेड डायरेक्शन के ऑपोजिट डायरेक्शन में चलने लगता है तो मुझे अपने लॉसेस को कैप करना है। मेरे जो लॉसेस हैं वो अनलिमिटेड नहीं हो सकते, राइट। मैं अपने लॉसेस को कैप करना चाहता हूँ, एक स्पेसिफिक अमाउंट ही मैं लॉस के फॉर्म में एक्सेप्ट करूँगा, उससे ज़्यादा नहीं करना चाहता। तो उस केसेस के लिए स्टॉप लॉस प्राइस देते हैं हम। अब लेट्स से कि मैंने शॉर्ट किया हुआ है सिप्ला को 900 प्राइस पॉइंट पे, ठीक है। मैं चाह रहा हूँ कि 880 के अराउंड प्राइस आ जाए तो मैं बेच दूंगा, वापस ख़रीद लूँगा एंड मेरा 20 रुपीज़ का प्रॉफिट हो जाएगा। अब स्टॉप लॉस क्या होगा कि जब मार्केट मेरे ऑपोजिट डायरेक्शन में चलने लगे, मतलब 900 से प्राइस नीचे जाने के बजाय ऊपर जाने लगे, और मैंने देखा है कि 910 जो है वो एक अच्छा रेसिस्टेंस है, इसके ऊपर नहीं जा रहा है, तो मैंने डिटरमाइन कर रखा है कि 910 मेरा स्टॉप लॉस होगा। तो मैं स्टॉप लॉस प्राइस दे दूंगा 910 एंड यहाँ पे एक ट्रिगर प्राइस डाल दूंगा 909 का। अब क्या होगा, 909 जैसे ही प्राइस पहुँचेगा तो मेरा ऑर्डर ट्रिगर हो जाएगा एंड सिंस मैंने एक प्राइस डाल रखा है अपना प्रेफर्ड प्राइस पॉइंट 910 पर, मेरा ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा। तो बेसिकली मेरा लॉस होगा इस केस में 10 रुपये का, 10 इंटू 10 100 रुपीज़ का लॉस हो जाएगा मेरा, ठीक है। ये मतलब होता है स्टॉप लॉस का। अब स्टॉप लॉस मार्केट SLM, इसमें आप प्राइस नहीं दे सकते, ठीक है। आपने एक ट्रिगर प्राइस दिया, लेट्स से 909। अब जब भी मार्केट प्राइस 909 पहुंचेगा तो एक्सचेंज आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट कर देगा एट वॉट एवर द मार्केट प्राइस इज़ देयर एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम, ठीक है। आपकी कुछ प्रेफरेंस नहीं होगी कि नहीं 909 क्रॉस करने के बाद 910 पर ही ऑर्डर एग्जीक्यूट करो, ऐसा कुछ नहीं होगा। 909 एक बार पहुंचा ट्रिगर प्राइस, उसके बाद आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा जो भी मार्केट प्राइस होगा। तो आई होप कि आपको प्रोडक्ट टाइप्स क्लियर हो गए हैं, अब ऑर्डर टाइप्स क्लियर हो गए हैं, ट्रिगर प्राइस आप समझ गए हो क्या होता है, वैरायटी। अब देखते हैं रेगुलर ऑर्डर, अभी तक हमने देखा है सारा, ठीक है। अब BO क्या होता है, BO होता है ब्रैकेट ऑर्डर। अब लेट्स से कि मैंने अपनी पूरी एनालिसिस कर रखी है एंड मेरे को सिप्ला के 10 स्टॉक्स खरीदने हैं और मेरे को टारगेट भी मेरा मन में है एंड स्टॉप लॉस भी मेरा मन में है, ठीक है। लेट्स से कि मैं 900 प्राइस पे ख़रीदना चाहता हूँ एंड मेरा जो टारगेट है वो 920 रुपीज़ है एंड जो मेरा स्टॉप लॉस है वो 890 रुपीज़ है, ठीक है। 1:2 का रिस्क रिवॉर्ड रेशियो है। रिस्क रिवॉर्ड रेशियो क्या होता है उसकी मैं डिटेल वीडियो बना दूंगा एक और। 890 स्टॉप लॉस है, टारगेट 920 है, ठीक है। ट्रेलिंग स्टॉप लॉस अब अभी के लिए रहने दो। ट्रेलिंग स्टॉप लॉस एक एडवांस स्ट्रैटेजी है जिसमें आप होल्ड करते हो अपना ट्रेड और अपना स्टॉप लॉस को आगे बढ़ाते रहते हो अगर ट्रेड आपके डायरेक्शन में जा रहा है तो। सो बेसिकली विच एवर प्राइस, आइदर द स्टॉप लॉस और द टारगेट प्राइस, विच एवर गेट्स एनकाउंटर्ड फर्स्ट इन द मार्केट एट दैट पर्टिकुलर प्राइस योर ट्रेड विल एग्जिट, ठीक है। आपको फ़ोन और लैपटॉप लेके आपको देखना नहीं पड़ेगा बार बार, आपने बस एक बार ब्रैकेट ऑर्डर प्लेस किया, आपका लॉस भी कैप हो गया एंड आपका प्रॉफिट भी बुक हो जाएगा अपने आप टारगेट प्राइस पर, ठीक है। तो नाउ लेट्स सी व्हाट अ कवर ऑर्डर इज। CO मीन्स कवर ऑर्डर। द ओनली डिफरेंस बिटवीन कवर ऑर्डर एंड ब्रैकेट ऑर्डर इज दैट ब्रैकेट ऑर्डर में आप स्टॉप लॉस प्राइस भी देते हो और टारगेट भी एक आपका प्री डिटरमाइंड होता है, आप टारगेट प्राइस भी दे देते हो। लेकिन कवर ऑर्डर में आपको इतना कन्विक्शन नहीं है अपने टारगेट पर, लेकिन आपको पता है कि हाँ स्टॉक बढ़ेगा तो मैं ख़रीद लेता हूँ, अपना स्टॉप लॉस डाल देता हूँ, बट टारगेट मैं अपना मैनुअली मैनेज करूँगा। ऑलराइट, जब भी मेरे को लगेगा मेरे को एग्जिट करना है मैं मैनुअली एग्जिट करूँगा, टारगेट प्राइस में नहीं डालना चाहता। इन दैट केस यू सेलेक्ट अ कवर ऑर्डर। नाउ लास्ट बट नॉट द लीस्ट, AMO इज़ नथिंग बट एन आफ्टर मार्केट ऑर्डर। अब मान लेते हैं आप ऑफिस से फ्री होते हो 6-7 बजे शाम को एंड देन आपको रात में टाइम मिलता है मार्केट देखने का, तो आपने कुछ
ट्रेड्स अपने मन में लगा रखे हैं कि हाँ ये ट्रेड करूँगा कल, तो आप आफ्टर मार्केट ऑर्डर प्लेस कर दो। उसी टाइम रात में भी आप ऑर्डर प्लेस कर सकते हो। तो मॉर्निंग में 9:15 के बाद जैसे ही मार्केट खुलेगा वैसे ही आपके जो भी प्राइस पॉइंट्स होंगे उस पर आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा। सो दैट इज़ द मीनिंग ऑफ आफ्टर मार्केट ऑर्डर। So I hope I have made it very clear what product types are, what all order types are, what all varieties are there in the orders. And I hope this video gave you some value, and please do like the video, share it with your friends who are just beginning off their trading journeys on Zerodha, and you will find the link to make a new DEMAT account on Zerodha in the description. Go ahead and start your trading journeys, friends. Okay, bye bye, see you in the next video.